क्या आपको पता है निमोनिया के बारे में? निमोनिया एक लंग इन्फेक्शन है जो कि हमारे फेफड़ों के बीच में जो एयर सैक जो प्रेजेंट होते हैं उसमें इन्फ्लेमेशन की वजह से जमा हो जाता है और फ्लूइड का भी एक्युमुलेशन हो जाता है जिसकी वजह से हमको सांस लेने में दिक्कत होती है। अब जानेंगे इसके और क्या क्या सिम्टम हो सकते हैं। बहुत ही गाढ़ा कफ होगा, बलगम निकलेगा, साथ में म्यूकस जिसको हम लोग म्यूकस भी कहते हैं। फिर आपको फीवर हो सकता है, चिल्स हो सकता है, साथ में स्वेटिंग हो सकती है, सांस लेने में दिक्कत होगी, रैपिड और शैलो ब्रीथिंग होगी, सीने में दर्द होगा और बहुत ज़्यादा थकान लगेगी, ठीक है? और साथ में नौजिया, वॉमिटिंग जैसे भी सिम्टम्स आपको महसूस हो सकते हैं। तो ये